ट्रिब्यूट शो टू असम राइफल जवान गुणानंद चौबे जी, जो कि असम राइफल में वारंट ऑफिसर के पद पर तैनात थे और मूल रूप से उत्तराखंड के चंपावत जिले के सुई गांव के रहने वाले थे और वर्तमान में उनका परिवार दिल्ली के द्वारिका में रह रहा था। बात है 12 अगस्त 2024 सुबह की, जब जवान गुणानंद चौबे जी मणिपुर में तैनात थे। तभी अचानक उनकी टुकड़ी पर उग्रवादी हमला कर देते हैं। इस हमले में उग्रवादियों का मुकाबला करते हुए जवान गुणानंद चौबे जी गंभीर जख्मी हो गए थे। उन्हें इलाज के लिए अस्पताल भर्ती करवाया गया, लेकिन गंभीर जख्मी होने के कारण वह 56 साल की उम्र में वीर गति को प्राप्त हो जाते हैं। उन्होंने अपनी सर्विस के दौरान 22 असम बटालियन में तैनात रहते हुए काफ़ी अभियानों को बहादुरी से पूरा किया था। वह अपने परिवार में पत्नी व 2 बेटी व एक बेटे को पीछे छोड़ गए। भगवान वारंट ऑफिसर गुणानंद चौबे जी की आत्मा को शांति दे। जय हिंद, जय भारत।